हेलो फ्रेंड्स। सर्दी खांसी बुखार में पीने जाने वाला ये सूप हम आज बनाने वाले हैं। वेलकम टू वर्ड पाकशाला। ये रंगी बिरंग कलरफुल सूप आप बोल सकते हो और बहुत ही सेहतमंद और टेस्टी सूप की रेसिपी हम शुरू करते हैं। उसके लिए एक पैन में एक बड़ा चम्मच या एक बड़ा चम्मच थोड़ा कम ही तेल मैंने डाला है। और जैसे ये गर्म हो जाएगा ना, तेल कम है इसलिए पूरे बर्तन में ऐसे आपको फैला लेना है तेल को। अब साथ ही में मैं कटा हुआ बारीक प्याज 3 बड़े चम्मच डाल रही हूँ। और जो बड़े चम्मच हमारी जो फ्रेंच बीन्स होती है ना, वो भी मैंने बारीक काट के ले लिया। अब इसे अच्छे से सौते करेंगे। मैंने इसे 2 मिनट मीडियम आंच पे सौते किया। साथ ही में आधी इंच में दालचीनी डाल रही हूँ। और हमारा अदरक अदरक का पेस्ट 1 बड़ा चम्मच डाला है। और साथ ही में दरदरा कूटा हुआ लहसुन भी 1 बड़ा चम्मच मैंने डाला है। अब मैं बारीक से मीडियम जो किसा हुआ गाजर और मैंने हमारा स्वीट कॉर्न डाला है जो मधुमक्खा बोलते हैं, और उसे भी हमें अच्छे से सौते करना है। अभी तेज आंच पे सौते करेंगे हम, नहीं तो मीडियम पे अभी आप कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। सब्जियां आप आपके पसंद के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हो, या कोई और मशरूम वगैरह पसंद है तो वो भी डाल सकते हो। बस टमाटर नहीं डालना है आपको बिल्कुल भी, नहीं तो वो अलग ही टेस्ट करेगा। साथ ही में पौना चम्मच मैंने नमक डाला है। और आधी छोटी चम्मच में काली मिर्च का पाउडर डालूंगी। अदरक होने की वजह से हमें हरी मिर्च डालने की ज़रूरत नहीं है। और 2 कप नॉर्मल पानी डाला है। आप वेजिटेबल स्टॉक भी डाल सकते हो, आपकी इच्छा है, थोड़ा और हेल्दी हो जाएगा। ये अदरक और काली मिर्च की वजह से इसमें तीखापन आएगा। इसमें अलग से हरी मिर्ची या हमारा सूखा मिर्ची का पाउडर डालने की ज़रूरत नहीं है। ये देखिए तेज़ आंच पे 2 मिनट में इसे अच्छे से उबाल आ चुकी है। फर्स्ट उबाल पाया, अभी इसे एक बार चला लेंगे। ये देखिए अच्छे से इसे चलाइए। अभी गैस की फ्लेम मैंने मीडियम कर दी। पानी डालते समय तेज पे था, अब मैंने इसे मीडियम कर दिया है। अभी हमें इसे और उबालना है। मैंने इसे उबाला है 2 मिनट। अभी मैं कॉर्नफ्लोर और पानी का एक घोल बना के वो भी इसमें, क्योंकि इसमें कोई भी बाइंडिंग या टेक्सचर थिकनेस जो हम कंसिस्टेंसी बोलते हैं वो मेंटेन करने के लिए हमें कॉर्नफ्लोर डालना ही पड़ेगा। अगर आप नहीं भी डालोगे तो भी चलेगा, बट बहुत ही पानी पानी जैसा हमारा सूप बनेगा और सब्जियाँ पूरे नीचे रह जाएगी। इसलिए थोड़ा तो कॉर्नफ्लोर डालिए ताकि पीने में भी थोड़ा अच्छा लगे, पानी पानी ना लगे। ये देखिए, और मैंने कॉर्नफ्लोर डालने के बाद 4 मिनट अच्छे से मीडियम आंच पे इसे उबाला है। देखिए सूप कितना मस्त दिख रहा है ना। अब सब्जियाँ सारी पक चुकी है ऑलमोस्ट, और सारा हमारा अदरक लहसुन भी उसका जो कॉन्सेंट्रेट है वो सूप में आ चुका है। अभी इसे ठंडा कर लेंगे। गरम सूप नहीं पिया जाता ना, इसीलिए मैंने इसे 10 मिनट थोड़ा ठंडा कर लिया। तो भी देखिए आप भाप कितनी निकलनी है। और इसे पूरा ठंडा करके नहीं पीना है, गर्मा गर्म ही पीना है। ये सूप पीने के बाद अगर आप 1 घंटा भी सो जाओगे ना, तो आपका बंद नाक, खिचखिचा वाला गला सब कुछ कम हो जाएगा। सर्दी ज़ुकाम के लिए तो ये बहुत ही अच्छा सूप है। हम बचपन से पीते आ रहे और हमें पीने के बाद बहुत अच्छा लगता है। मुंह में जो अलग कड़वापना ऐसा सब होता है ना, वो भी ऑलमोस्ट कम हो जाता है। पूरा नहीं चला जाता है, मैं बोलूँगी भी नहीं पूरा जाता है करके, बट हाँ सर्दी में और खांसी में तो ये इतना राहत देता है ना, क्या ही बताऊँ मैं। गले में इतना अच्छा लगता है ये सूप पीने के बाद, बहुत ही अच्छा। आपको ये सूप कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। थैंक्स फॉर वॉचिंग।